أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لتبلغن في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب صدق الله العظيم. اس آیت پاک کے ضمن میں حضرت مہدی کے ظہور کی علامات کا تذکرہ چل رہا تھا. اب تک کئی علامتیں آپ کے سامنے پیش کی جا چکی ہیں. ایک آٹھویں علامت ظہور مہدی کے تعلق سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان بھی ہے اور یہ حدیث بھی ہے کہ عنقریب قومیں تم پر ٹوٹ پڑیں گی, عنقریب قومیں تم پر ٹوٹ پڑیں گی. جیسے بھوکے جانور کھانے پر ٹوٹ پڑنے کے لیے بلاوا دیتے ہیں, اسی طریقے سے وہ قومیں تمہارے خلاف متحدہ محاذ بنا کر ایک دوسرے کو بلاوا دیں گی, مطلب متحد ہو کر, اکیلے نہیں, ایک جمعیت بنا کر اہل اسلام کے خلاف محاذ بنا کر اور ان کو نشانہ بنایا جائے گا. یہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک علامت ظہور مہدی کے تعلق سے بیان فرمائی تھی. اب اگر اسے آپ آج کے زمانے کے اوپر تطبیق دینا چاہیں تو آپ کئی محاذوں پر اس کا معائنہ اپنے آنکھوں سے کر سکتے ہیں, چاہے وہ افغانستان کا مسئلہ ہو یا عراق کا مسئلہ ہو, بلکہ ورلڈ ٹریڈ سینٹر پر حملے کے بعد وہاں کا جو صدر تھا اس وقت کا, اس نے ایک جملہ استعمال کیا تھا, اب تو صلیبی جنگ کا آغاز ہو گیا ہے. سمجھ میں آ رہی کہ نہیں آ رہی بات؟ یہ صلیبی جنگ کس کے لیے لڑی جا رہی ہے؟ یہودیوں کے خلاف تو نہیں, مشرکین کے خلاف تو نہیں, ظاہر سی بات ہے وہ تیسری قوم ہے مسلمان. تو یہ صلیبی جنگ کا لفظ ہی بتلا رہا تھا اور پھر اس کا پورا منظر نامہ آپ کے سامنے ہی ہوگا. 43 ممالک یکجٹ تھے, اس میں پھر وہ ممالک جو نیٹو کے تحت آتے ہیں اور نان نیٹو, یعنی سب متحد ہو کر کتنے ہو گئے تھے, اور یہ پوری کی پوری جنگ اور پورا کا پورا محاذ جو تھا یہ فرد واحد یا حکومت واحد کے لیے نہیں تھا, بلکہ آپ پورا منظر اور پورا نقشہ اپنے سامنے رکھیں تو پوری مسلم قوم اور پورا مذہب اسلام اس کا ٹارگیٹ تھا. وہیں سے ایک لفظ ایجاد ہوا ہے, لفظ دہشت گردی اور ٹیررزم. اب اس پورے نقشے کے اعتبار کو سامنے رکھیے اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اس فرمان کو سامنے رکھیے تو حالات حاضرہ کے اعتبار سے یہ نظر آتا ہے کہ ظہور مہدی کا زمانہ بہت قریب آ چکا ہے. نویں علامت,
ظہور مادی کے تعلق سے جامعہ اظہر کے ایک استاد اور حضرت مہدی پر ایک بڑے محقق امین جمال الدین انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے ہر مجدون، اس معرکۃ الآرہ کتاب کے صفحہ نمبر 33 پر ظہور مہدی کے علامت کے تعلق سے نعیم ابن حماد کی ایک روایت نقل کرتے ہیں کہ نعیم ابن حماد نے روایت کیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ حضرت کعب نے کہا ظہور مہدی کی علامتوں میں سے ایک علامت یہ بھی ہے کہ مغرب سے آنے والے جھنڈے جن کی قیادت کندہ کا ایک لنگڑا آدمی کرے گا، یہ بھی ظہور مہدی کی علامتوں میں سے ایک علامت ہے کہ کندہ کا ایک لنگڑا شخص مغرب سے آنے والے جھنڈوں کی قیادت کرے گا۔ کیا اللہ کے نبی کا فرمان نقل کر رہے ہیں کہ کندہ کا ایک لنگڑا شخص مغرب کی طرف سے آنے والی فوجوں کی قیادت کرے گا، جب یہ منظر تمہارے سامنے ہو تو یہ سمجھ لینا کہ مہدی کے ظہور کا زمانہ قریب ہے۔ اب آگے خود وہ جامع اظہر کے استاد اور محقق حالات حاضرہ پر اس کو تدبیق دیتے ہوئے کیا جملہ نقل کرتے ہیں اپنی کتاب کے اندر، میں وہی نوٹ کرتا ہوں۔ لکھتے ہیں کہ مجھے گمان تک نہ یہ تھا کہ امریکی ایک لنگڑے کا انتخاب کر کے اسے کمانڈر اور ان چیف کے منصب پر فائز کریں گے، بلکہ دل ہی دل میں یہ سمجھتا تھا کہ لفظ آرج یعنی اللہ کے نبی نے جو لنگڑے کا لفظ استعمال کیا ہے اس سے مراد کمزور شخص ہوگا کہ جس کی رائے میں کوئی وزن نہ ہوگا، میرے تو وہم و گمان میں بھی یہ بات نہ تھی کہ وہ ایک لنگڑے کو دنیا کی فوج کا سپہ سالار بنانا درست سمجھیں گے۔ میں نے جب یہ دیکھا کہ کینیڈا سے تعلق رکھنے والا جنرل ریچرڈ مائزر بیساکھیوں کے سہارے پر چل کر آ رہا ہے تاکہ وہ امریکی عوام کے سامنے افغانستان کے خلاف بری، بحری اور فضائی آپریشن کا اعلان کرے، تو میرے منہ سے نکل گیا اللہ اکبر، اے اللہ کے رسول، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا سچ فرمایا تھا جو آپ میں اپنے آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں۔ یعنی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اس جملے کو انہوں نے حالات حاضرہ پر تدبیق دیا ہے۔ عربی زبان میں ڈال کا لفظ نہیں استعمال ہوتا ہے، تو اللہ کے نبی نے جو لفظ کندہ استعمال کیا ہے وہی کندہ جو ہے وہ آج کے زمانے میں جس علاقے کو ہم کینیڈا کہتے ہیں وہی ہے کندہ۔ اللہ کے نبی نے فرمایا ظہور مہدی کی علامتوں میں سے ایک علامت یہ بھی ہے کہ کندہ کا ایک لنگڑا شخص مغرب کی طرف سے آنے والی فوجوں کی کمان سنبھالے ہوئے ہوگا۔ آج مغرب کی طرف سے جو فوج محاذ اور مقابل پر ہے ساری دنیا کے اندر جگہ جگہ اس کے اڈے بنے ہوئے ہیں، اور ساری دنیا پر آج جس کی حکومت مسلط ہے، پس پشت یہودی وہ الگ بات، وہ کینیڈا سے تعلق رکھنے والا شخص ہے جس کا نام بھی نقل کیا انہوں نے، جنرل مائزر، دونوں پیروں سے معذور ہے وہ، اور اس کو کمانڈر ان چیف بنایا گیا تھا کب، جب افغانستان پر حملہ کیا تھا امریکی فوج نے، اس وقت سے کمانڈر بنا تھا اور اب تک وہی اس عہدے پر فائز تھا۔ اب ہٹا یا نہیں ہٹا یہ نہیں معلوم مجھے، لیکن اس وقت تک یہی کمانڈر ان چیف تھا مغربی فوج کا، چاہے اب ہو یا نہ ہو۔ اللہ کے نبی نے بتایا تھا کہ ظہور مہدی کے وقت ایسا ہوگا، تو یہ علامت حالات حاضرہ کے تدبیق کے اعتبار سے ظاہر ہو چکی ہے۔ جب ظاہر ہو چکی تو اس کا بھی مطلب یہ ہو رہا ہے کہ حضرت مہدی کے ظہور کا زمانہ بہت قریب ہے۔ آگے لکھتے ہیں وہ، اتحادی فوج کے جھنڈوں کا کینیڈا کے لنگڑے جنرل کی قیادت میں سامنے آنا یہ ظہور مہدی کی علامت ہے۔ اگر ہم لنگڑے امریکی کمانڈر ان چیف پر حیران ہو رہے ہیں تو ہمیں اسی حدیث سے ایک اور جملے پر حیران ہونا چاہیے جس کو نعیم ابن حماد ہی نے روایت کیا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس لنگڑے کا وصف یہ بیان فرمایا کہ یہ لنگڑا کینیڈین خوبصورت بیج لگا کر ظاہر ہوگا، خوبصورت
बीज लगाकर, बीज का लफ्ज तमगों पर इस्तेमाल होता है, बिल्लों पर इस्तेमाल होता है, वो जो लगाया जाता है ना बिल्ले, हम उसको कहते हैं तमगे कहते हैं। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया ये लंगड़ा कंधा का शख्स खूबसूरत बीज लगाकर जाहिर होगा। तो अब अगर आप देखें तो जब ये लंगड़ा खूबसूरत फौजी वर्दी में तमगों में और बीजों के दरमियान देखेंगे नजर आता है, तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के ज़बान मुबारक से एक एक जुमले की तस्दीक होती हुई नजर आती है। लिखते हैं कि ऐसा ऐसे हालात को देख कर बेसाख्ता मेरे मुँह से निकला सुबहान अल्लाह, वाकई महदी के जहूर का जमाना बहुत करीब है, क्योंकि ये लंगड़ा कैनेडियन जंदील जाहिर हो चुका है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के बकौल। ये कुल नौ अलामतें जो हदीस पाक के इशारतों से जहूर महदी के ताल्लुक से मिल रही थी वो आपके सामने नोट की गई। अब आखिर में इन सारे का खुलासा हजरत मुफ्ती रफी उस्मानी साहब दामत बरकातहुम ने अपनी एक किताब के अंदर नकल किया, सिर्फ वो खुलासा मैं नकल करके अपनी बात को ख़त्म करूँगा। लिखते हैं कि इस सिलसिले में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पेशगी खबरें दी थीं उनके रूह से अगर देखा जाए तो ऐसा मालूम होता है कि मौजूदा पूरी दुनिया की सियासत और जुग्राफिया और हालात में जो तब्दीलियाँ बड़ी तेज़ी से रूनमा हो रही हैं ये सब उस दौर की तरफ दुनिया को ले जा रही हैं जो हजरत महदी के जहूर के सामने आने वाला है। ये हजरत मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब लिख रहे हैं अपनी एक किताब के अंदर। आगे लिखते हैं और ये सारा मैदान इसलिए तैयार हो रहा है, रिवायत से ये बात भी साबित है कि हजरत महदी के ज़माने में मुसलमानों का इख्तलाफ उरूज पर होगा, इख्तलाफ का खात्मा वही करेंगे और दोबारा खिलाफत इस्लामिया कायम होगी जिसके सरबराह हजरत महदी होंगे। बज़ाहिर वो वक्त अब ज़्यादा दूर नज़र नहीं आता, वो वक्त उम्मत के लिए आजमाइश का वक्त होगा, बस इतनी बात है कि इस्लाम की जिल्लत का वक्त नहीं होगा, इसलिए कि मुसलमान एक अमीर के झंडे के नीचे होंगे और हक उनके सामने खुला हुआ होगा और हजरत महदी का कौल हक होगा और उनके खिलाफ जो होगा वो बातिल पर होगा। इस मुश्किल से वो दो चार नहीं होंगे जिस मुश्किल में हम हैं कि हम किसको सही समझें और किसको गलत समझें, लेकिन हजरत महदी के आ जाने के बाद हक एक तरफ वही होगा जिस तरफ महदी होंगे और बातिल उसी तरफ होगा जिस जो महदी के अपोजिट में होगा। हमारे लिए कशमकश का कोई मसला नहीं रह जाएगा कि हक किस तरफ है बातिल किस तरफ है, जिस तरीके से आज हम दौर के अंदर उलझे हुए हैं, ये हजरत मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब लिख रहे हैं। आगे लिखते हैं ठीक है जाने उस वक्त बहुत जाएंगी, कुर्बानियाँ बहुत दी जाएंगी, लेकिन कशमकश हरगिज नहीं होगी, जिल्लत हरगिज नहीं होगी, मुसलमान की मौत होगी तो इज्जत की मौत होगी। आगे लिखते हैं उर्दुन में मैं जिन जिन तारीखी मकामात पर गया अक्सर जगह वो इलाके नजर आए जिन पर इसराइल ने कब्जा कर रखा है, जो उन्होंने मुसलमानों से छीन रखे हैं। जाहिर है ये चीज़ हमारी शामत आमाल का नतीजा थी, हमारे बदामालियों का नतीजा थी। दिल जो शामत आमाल से पहले ही जख्मी था जब इन मनाजिर को अपनी आंखों से देखा तो देख देख कर और भी चोट पर चोट खा रहा था कि एक ज़माना था कि हमारे हाथों में सारे इलाके थे, आज इसराइल यहाँ पर दनदनाता फिर रहा है। लेकिन पूरी दुनिया जिस तेज़ी से बदल रही है खुसूसन शर्क़ औसत यानी मिडिल ईस्ट, जिसमें तकरीबन 60 साल से जो इनकलाबात रूनमा हो रहे हैं उन्हें अगर आप अहादीस की रोशनी में देखना चाहें तो साफ पता चलता है कि अब बहुत तेज़ी से क़यामत की तरफ दुनिया रवा दवा है। आगे लिखते हैं उर्दुन और शाम के इस सफ़र में कदम ब कदम पर नज़र आता रहा कि हजरत महदी के जहूर और दज्जाल से उनके होने वाली जंग का पूरा मैदान तैयार हो रहा है, और इसी जंग के दौरान हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के नुजूल के फौरन बाद उनके हाथों दज्जाल का कत्ल और साथ ही यहूदियों के कत्ल आम का जो वाकया होने वाला है उसकी तैयारी में खुद यहूदी पेश पेश हैं। ये और बात है चाहे वो नादानिस्ता तौर पर ही अमल कर रहे हों लेकिन खुद वो अपनी तैयारी कर रहे हैं, जिस तैयारी का ऐलान अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने अहादीस पाक में किया था। आगे लिखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया में आने से काफ़ी पहले बुख्त नस्सर नामी बादशाह ने जब यहूदियों पर ज़र्ब लगाई थी और इराक से आकर यरूशलेम पर उसने
हमला किया था और यरूशलम की ईंट से ईंट बजा दी थी, उनको कत्ल करके पूरी दुनिया में तितर बितर कर दिया था और पूरी दुनिया में ये जिल्लत के साथ उस इलाके से बिखर कर चले गए थे। कौन? यहूदी। लिखते हैं अब से 60 साल पहले तक उनका यही हाल था कि पूरी दुनिया में बिखरे थे। अब से हजारों साल पहले उनका पूरी दुनिया में बिखर जाना और हजारों साल के बाद अब पूरी दुनिया से खिंच खिंच कर फिर फलस्तीन में आकर बसना है ना। यहूदी बस्तियां आबाद हो रही हैं, पूरी दुनिया से उनको बुलाकर वहां बसाया जा रहा है। लिखते हैं कि दूसरे लफ्जों में वो अपने कत्ल की जगह में आकर जमा हो रहे हैं, अपने मक्तल में आकर जमा हो रहे हैं। ये हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और उनके लश्कर का काम आसान कर रहे हैं। दर हकीकत मुफ्ती शफी उस्मानी साहब लिखते हैं कि अगर ये पूरी दुनिया में यूं ही बिखरे रहते तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और उनका लश्कर उनको कहाँ कहाँ तलाश करता। तो अल्लाह ने ये खुद ही इंतजाम करवा दिया कि बेचारे भले से फलस्तीनी उजड़ तो रहे हैं लेकिन ये खुद अपने मक्तल में आकर जमा हो रहे हैं ताकि ये काम आसान हो जाए, उनको तलाश ज़्यादा ना करना पड़े। लिखते हैं और ये दज्जाल के उसी मकाम पर आने के कायल हैं। कौन? यहूदी। जिस मकाम पर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने हजरत ईसा के हाथों उसके कत्ल का जुमला नकल फरमाया है कि हजरत ईसा उसे जाकर बाबे लुद पर पालेंगे। लुद यहीं पर फलस्तीनियों का इसराइलियों का एयरपोर्ट है और लुद ये जो मकाम है यहाँ पर इन्होंने एक बड़ा सा गेट बना रखा है, उसका नाम रखा है बाबू मलिकी सलाम, सलामती के बादशाह के आमद का ये दरवाज़ा, यहीं से वो इंटर होकर आएगा। यानी खुद भी वो इसी के कायल हैं कि दज्जाल यहीं आएगा। हम उसको दज्जाल कहते हैं, ये उसको अपना नजात दहिंदा कहते हैं कि जब ये बादशाह आ जाएगा सलामती का तो हमारी पूरी दुनिया में हुकूमत होगी। होगी मुख्तसरन हुकूमत, जोर होगा, लेकिन ये भी उसी जगह पर आने के कायल हैं उसके जिस जगह पर अल्लाह के नबी ने बशारत दी है, पेशेनगोई फरमाई है कि बाबे लुत पर जाकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम उसे कत्ल करेंगे। ये खुलासा नकल किया है पूरी दुनिया के हालात को मद्देनजर रखते हुए हजरत मुफ्ती रफी उस्मानी साहब रहमतुल्लाहि अलैह ने। अब एक बात यहाँ पर यह समझ लीजिए कि आपके सामने जो अलामात हजरत महदी के जहूर के ताल्लुक से बताई गईं ये अहादीस पाक से सब नोट की गई हैं। हाँ, कौन सी अलामत हालात हाजिरा पर फिट हो रही है, तदबीक हो रही है, हालात हाजिरा पर आकर बिल्कुल मुंतबिक हो रही है, ये आज के मुहक्किक उलमा ने अपने एतबार से तदबीक दी है। तो अगर कभी आगे पीछे हो गया या किसी चीज़ पर उसकी तदबीक दी गई लेकिन उस पर तदबीक होने के बजाय दूसरा कोई वैसा मंजर पेश आ गया तो उसको झुटलाया नहीं जा सकता। ये तो बस हालात हाजिरा पर तदबीक अपना एक अमल होता है, ये तदबीक वाला अमल अहादीस से साबित नहीं है। अहादीस में अलामत साबित हैं कि ऐसा होगा जब हजरत महदी के जहूर का ज़माना करीब आएगा तब, क्योंकि उस ज़माने के मंजर के एतबार से वो चीज़ बिल्कुल उस पर फिट हो रही थी इसलिए मुहक्किकीन ने उस पर तदबीक देने की कोशिश की है। वरना ये पता चले कि जैसे उस दिन हजरत दानियाल का ख्वाब नकल किया गया कि 2300 सालों के बाद एक हुकूमत कायम होगी जो नफरत की हुकूमत होगी, नफरत की रियासत होगी और 45 सालों के बाद वो ख़त्म हो जाएगी, तो मैंने उसको तदबीक दी थी कि ये 2300 साल का ज़माना सिकंदर आजम से जोड़ा जाए तो 1967 पर आकर शुरू होता है और 45 साल के बाद ख़त्म होने का ज़माना देखा जाए तो 2012 पर आकर वो ख़त्म हो जाता है। और नफरत की रियासत का जुमला जो इस्तेमाल किया था, पूरी दुनिया पर अगर उसकी तदबीक दी जाए तो इसराइल नज़र आता है जैसा कि अल्लाह के नबी ने जुमले इस्तेमाल फरमाए थे। तो अब 2012 के एतबार से ख़त्म हो जाएगा इसराइल, आगाज़ भी हो सकता है वहाँ से, ये ज़रूरी नहीं है कि बस वही हो, आगे पीछे भी 2-4 साल जा सकता है। ये तदबीक थी, एक समझ में आ रही कि नहीं आ रही बात, इसको मद्देनजर रखते हुए आप तदबीक देने की कोशिश करना। अब देखिए आयत पाक का जुमला, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है लतुब लउन नफी अमवालिकुम, ज़रूर बिज़रूर तुमको आजमाया जाएगा तुम्हारे मालों के ज़रिए। ये मालों की आजमाइश कैसे होगी इसकी कुछ मिसालें मैंने पिछली मजलिस में आपके सामने नकल कर दी थी। आगे अल्लाह फरमाता है वान फुसिकुम, और ज़रूर बिज़रूर तुमको आजमाया जाएगा तुम्हारे जानों के ज़रिए, यानी तुम्हें जिस्मानी तकलीफ़ भी पहुँचेगी माली तकलीफ़ के साथ साथ।
अब जिस्मानी तकलीफ का एक तरीका तो ये है कि अल्लाह ही की तरफ से कोई आफत आ जाए, कोई ऐसी बीमारी आ जाए कि उस बीमारी में आप परेशान हो जाएं, ये भी अल्लाह की तरफ से एक आजमाइश का तरीका है। समझ में आ रही कि नहीं? कोई हादसा पेश आ जाए, बेजलजला आ जाए, ताऊन आ जाए, और बहुत सारे हादसात होते हैं, एक्सीडेंट हो जाए, ये बहुत सारे हादसात होते हैं, तो इन हादसात के अंदर जिस्मानी तकलीफ पहुंच जाना ये भी एक आजमाइश की शक्ल होती है। और इसी तरीके से दुश्मनों के हाथों जिस्मानी अजियत ये भी इसके अंदर दाखिल है, और ये सबसे बड़ी आजमाइश का तरीका है अल्लाह का, दुश्मनों के हाथों आजमाइश। आज पूरी दुनिया का मुसलमान हालात हाजिरा के एतबार से ये कुरान पाक का जुमला अपने सामने रखिए और पूरी दुनिया के मुसलमानों की हालत को देखिए। माली तो छोड़िए, जिस्मानी किस तरीके से अजियत के अंदर मुब्तिला हैं ये कोई ज़्यादा तफसील आपके सामने बताने की ज़रूरत नहीं है। और ख़ास तौर पर दहशतगर्दी के नाम पर जो लोग उनके हाथ में चले गए हैं, वो मुजाहिदीन या वो बेजुर्म अफराद, उनके साथ क्या क्या अजियत का मामला पेश आ रहा है, ये आप अखबारी रिपोर्टें पढ़िए तो ही आपके सामने आधा मंजर सामने आ जाता है। खुद वो अखबार जो उन्हीं के हैं, जो उन्हीं के हैं, लेकिन इंसानियत के नाते वो भी नकल करने पर मजबूर हो जाते हैं कभी कभी। उन्होंने जो तफसीलात दी हैं उन तफसीलात को अगर सामने रखा जाए तो ऐसे ऐसे हालात अभी चंद दिनों के अंदर अखबारात के अंदर आए हैं जो बिल्कुल रोंगटे खड़े कर देने वाले हैं। अफगानिस्तान हो या इराक या सर्बिया, बोसनिया, चेचेनिया, अलजज़ायर, सूडान, यहाँ से जो गिरफ्तार किए गए मुसलमान हैं उनके हालत ज़ार का जो नक्शा बयान किया अखबारों में, उनमें से चंद जुमले मैं नोट करके लाया हूँ। ये लिखा था तहकीक के अंदर कि उन कैदियों के साथ ये जुल्म बर्बरियत का मामला है कि लंबी लंबी मेखें, मेख यानी कीलें, उनके जिस्म के अंदर हथौड़ी से ठोकी जाती है। लतुबलउन्न फी अमवालिकुम व अनफुसिकुम, तुम्हारी जिस्मानी आजमाइश, पेट्रोल डालकर जिंदा जलाया जाता है। ये आपके मुल्क के अंदर भी ये मंजर पेश आ चुका है। अपना निशाना दुरुस्त करने के लिए जिंदा शख्स को सामने खड़ा किया जाता है और उस पर गोली चलाकर अपना निशाना दुरुस्त किया जाता है। ये उन अखबारों की रिपोर्टें हैं जो हमारे नहीं हैं। समझ में आ रही बात? मुख्तलिफ धातों से बनी हुई टोपियों को सरों पर पहनाकर और उसके ऊपर बिजली का तार लगा दिया जाता है। जिस्म के आजा को लोहे के गरम गरम टुकड़ों से दागा जाता है। इसी तरीके से खौलता हुआ तेल गर्मा कर बिल्कुल और उसकी छींटें दी जाती हैं जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों पर। लोहे की सुइयां बनाकर जिस्मों के अंदर चुभोई जाती हैं। जिस्म के वो मकामात जो हस्तास हैं, लोहे की सलाखें गर्म कर करके उन सुराखों के अंदर दाखिल किया जाता है। उंगलियों के आर पार लोहे की मेखें ठेक दी जाती, इधर से घुसाकर इधर निकाल दी जाती हैं। ये उन अखबारों की रिपोर्टें जो उनके अपने हैं, वहां से मैंने नोट किया इसको। शदीद सर्दी की हालत में जबकि माइनस पॉइंट पर मामला चल रहा हो, पूरा बर्फ ही बर्फ हो, ऐसी हालत में पूरे जिस्म के कपड़े उतार कर कई कई दिनों तक यूं ही बर्फ पर छोड़ दिया जाता है। सर के बालों को कंघियों के जरिए इस तरीके से नोचा जाता है कि बाल के साथ चमड़ी भी उधड़ कर ऊपर आ जाती है। और सर में लोहे की कंघे फेरे जाते हैं जिससे चमड़ियां उधड़ जाती हैं सर की। इसी तरीके से बांध कर
आंखों कानों और नाकों के अंदर लिक्विड केमियावी लिक्विड डाल दिए जाते हैं, कीलदार लाठियों से मारा जाता है और छुरियों से जिस्म के टुकड़े जैसे होते हैं ना गोश्त के टुकड़े ऐसे काट दिए जाते हैं, थोड़ा सा टुकड़ा काट के निकाल कर फेंक दिया और छोड़ दिया यूं ही जिस्म को। जिस्म में सुराख करके रस्सी को गिरा देकर, गिरा समझते ना, गांठ लगाकर सुराख करके वो रस्सी अंदर डाली जाती है और एक इधर से पकड़ के खींचता है एक इधर से पकड़ के खींचता है, जैसे आरा चलाया जाता है ऐसे रस्सी चलाई जाती है। दीवार के साथ खड़ा करके कानों में दीवार की जानी कील ठोक कर खड़ा कर दिया जाता और कहीं कई कई दिन यूं ही खड़ा रखा जाता है। हाथों और पांव को बांधकर एक साथ सी दिया जाता है, बड़े बड़े सुइयों से सी दिया जाता है, हाथ पैर एक साथ बांधकर बिठाकर खड़े करके हाथों को पैर के साथ बांधकर सुइयों से सी दिया जाता है और पेरा पेशाब के रास्ते खिंजीर के बाल दाखिल किए जाते हैं। यह है आज का मंजर दुनिया का और कुरान पाक का वो जुमला लतुब लउन्न फी अमवालिकुम वानफुसिकुम, जरूर बि जरूर तुम्हें आजमाया जाएगा तुम्हारे मालों के जरिए और तुम्हारी जानों के जरिए। ये जिस्मानी आजमाइश का दुश्मनों के हाथ जो मंजरनामा है वो आपके सामने पेश किया गया है। अब आगे देखिए अल्लाह फरमाता है वाला तस्माउन्ना, और जरूर भी जरूर तुम सुनोगे। ये ताकीदी जुमला है, सब लाम भी लगा हुआ है नून भी लगा हुआ है, ये अरबी ग्रामर में किसी चीज को बहुत ताकीद से कहना होता है तब होता है। वला तस्माउन्न, और जरूर भी जरूर है ईमान वालों तुम सुनोगे, मिनल्लदीन उतुल किताब, अहले किताब से यहूद नसारा से, मिन कबलिकुम जिनको तुमसे पहले किताब दी गई, व मिनल्लदीन अशरकू और उन लोगों से जिन्होंने शिर्क किया, अजन कसीरा ऐसे ऐसे जुमले जो इंतहाई तकलीफ दे होंगे। आज सारी दुनिया में सबसे बड़ी गाली क्या है? टेररिज्म, दहशतगर्दी। कोई भी मुसलमान अगर कहीं उन 10 के बीच में एक अकेला दो नजर आ गया तो सबसे पहला जुमला यही होता है मुंह पर, सुनकर दिल छलनी छलनी हो जाता है। जो मजहब अमन का पैगाम देता है उस मजहब का मानने वाला तशद्दुद को बर्दाश्त करेगा, लेकिन कुरान कह रहा है होकर रहेगा। बाबर की औलाद कहा जा रहा है हमें, और एक प्रमुख साहब है यहां आपके महाराष्ट्र के अंदर, वो मलिच कहते हैं हमें, गाय का पेशाब पीने वाले, खानों में छिड़क कर खाने वाले हमें मलिच कह रहे हैं। जो मजहब कहता है इस्तिंजा करो तो पानी लो, उनकी धोतियों को देखो नाक करीब जाए तो आदमी की नाक फट जाए इतना पेशाब होता है, हमें मलिच कह रहे हो। वला तस्माउन्ना मिन अल्लदीन उतुल किताब व मिन अल्लदीन अशरकू अजन कसीरा, दिल को छलनी कर देने वाले जुमले तुम सुनोगे उनकी जबान से। अल्लाह कहता है वइन तसबिरु, लेकिन अगर तुम सब्र कर ले जाओ, व तत्तकु और अपने दिल के अंदर तकवा इख्तियार करके रखो, तो फइन नज़ालिका मिन आज़मिल उमूर, ये बड़े हिम्मत की बात है, ये बड़े आज़म का काम है। लेकिन सब्र का ये मतलब नहीं ये पिटते रहो सुनते रहो, सब्र का मतलब यहां पर यह है कि दिल को अपने तंग मत करना। दिल तंग क्या मतलब? कहां से हम मुसलमान हो गए, यह है दिल तंग करना। अल्लाह फरमाता है दिल तंग मत करना। सब्र का यह मतलब नहीं है कि उसके खिलाफ कोई तदबीर ना करना, उनकी साजिशों के खिलाफ कोई तदबीर ना करना, यह नहीं है सब्र का मतलब। इंतकाम ना लेना अगर इंतकाम का मौका हो, यह नहीं है सब्र का मतलब। और उनके खिलाफ महाज न तैयार करना, जंग का मैदान न गर्म करना, यह नहीं है सब्र का मतलब। ये सब कुछ करना है, ये सब्र के खिलाफ नहीं है। सब्र का मतलब है दिल तंग मत करना, अपने आप को इन हालात को सामने रखने के बाद हकीर और जलील ना समझने लगना तुम कि कहां से हम मुसलमान पैदा हो गए। समझ में आ रही कि नहीं आ रही बात? यह है सब्र का मतलब।
अल्लाह फरमाता है अगर ये कर ले जाओ तो ये बड़े हिम्मत की बात है, अल्लाह हमारी आजमाइश कर रहा है। देखिए अल्लाह आलिमुल गैब है, सब पता है कि कौन कितने पानी के अंदर है। ये लफ्ज़ आजमाइश का जुमला जो इस्तेमाल हुआ है ये मजाजन इस्तेमाल हुआ है, मतलब ये सारे हालात तुम्हारे ऊपर एक एक करके आएंगे, मजाजन अल्लाह ने उसको आजमाइश कह दिया। वरना तो अल्लाह तो दे दो भेदों के दिलों के भेद को जानता है, सब मालूम है कौन किस हालात में कैसे रहेगा। समझ में आ रही कि नहीं आ रही बात। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये पूरा मंजरनामा आज से 1400 साल पहले आयतें नाजिल हुई हैं, पहले ही पेशेन गोई के तौर पर ये सारे जुमले इस्तेमाल फरमा दिए। क्यों? ताकि जब हालात आए तो हम बिखर न जाएं, बल्कि उन हालात पर नजर हमारी पहले से हो कि अल्लाह ने कहा ये तो होकर रहेगा, इसलिए अल्लाह ने पहले ही इसको वाज़े फरमा दिया कि ऐसे ऐसे हालात आएंगे। दुआ कीजिए अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें कुरान पाक की सही समझ नसीब फरमाए और उस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين। سلام नबील, इसमें रिकॉर्ड होता है, इसको बंद नहीं कहा।